किसी भी कंटेंट क्रिएटर के लिए 3 वेबसाइट जानना बहुत जरूरी है। वो वेबसाइट क्या है लेकिन बताऊंगा बाद में। पहले वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आईडी को फॉलो कर लो। वेबसाइट का नाम है myinstated.com। प्ले स्टोर पे जाओ, प्ले स्टोर पे नहीं, गूगल पे जाओ, गूगल पे भी नहीं, क्रोम पे जाओ, क्रोम पे सर्च करो myinstated.com। पहली वेबसाइट पे क्लिक करो, वहाँ पे तुमको दुनिया भर के सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे तुम्हारे नीच के हिसाब से, कॉमेडी के, मीम के, टेक के, सब के सब तुम्हें मिल जाएंगे। किसी भी एक साउंड इफेक्ट पे क्लिक करो और यहाँ से तुम्हें डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके फिर डाउनलोड कर लो और अपने वीडियो में यूज कर लो। और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए इस आईडी को फॉलो कर लो और अपने दोस्तों में शेयर कर लो। बाय। तो मैं खाना बना देता हूँ, बड़ी जोरों की भूख लगी है।